तो दोस्तों, वो प्यार नहीं, प्यार कभी दर्द दे ही नहीं सकता। दर्द क्या देता है पता है आपको? एक रिश्ता है बहुत प्यारा, बहुत सालों से, वो टूट गया। दर्द हुआ और तुमने क्या कहा? प्यार का दर्द है। और दोस्त, मैं क्या कहूँगा कि यार वो प्यार नहीं, बिछड़ने का दर्द है, प्यार का नहीं। रिश्ता टूटा, किसे बताए किसे सुनाए? पूरा वक्त जो था जिसके साथ बिताया, अब वही है कहाँ? कोई कहाँ है लगता अब अपना, सब लगते पराया। दर्द हुआ और फिर से तुमने क्या कहा?